तो सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा राधे राधे और आप सभी का स्वागत है हिमाचल की इन खूबसूरत सी पहाड़ियों से। तो आजकल जो मेरा डेली रूटीन था वो मैं आपके साथ नहीं शेयर कर पा रही हूँ, क्योंकि एक तरफ लगी हुई है रामलीला, तो शाम को जाते हैं वहाँ पर। और जो आजकल हिमाचल में काम चला हुआ है तो वो चली हुई है मक्की की कटाई, छिलाई और ढुलाई। ठीक है, तो दिन को तो बहुत ज़्यादा काम बढ़ जाता है, फिर पशुओं का काम भी करना होता है। तो डेली रूटीन ब्लॉग बनाने को, फिर उसकी एडिटिंग करने को ना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो ऐसे आज मैं बिल्कुल सिंपल सा ब्लॉग बनाऊंगी, कुछ ज़्यादा ताम झाम कुछ नहीं है। तो सुबह का जो टाइम होता है 11 बजे तक, वहाँ तक तो पशुओं का ही होता है, पूरा पशुओं का ही काम होता है। 11 बजे को भी नहीं फ्री होते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत रह जाता है। फिर उसके बाद चला जाते हैं जो हमारे यहाँ नीचे ट्रेनिंग चली हुई है अचार, चटनी, जैम, कैंडी वगैरह बनाने की। तो वो 10 दिन तक चलेगा। 10 दिन तक ही रामलीला का चलेगा प्रोग्राम, तो 10 दिन तक थोड़ा बिजी हैं। और बीच बीच में जैसे ही हमारे को टाइम लगता है पशुओं का घास वगैरह करने के बाद, तो उसके बाद जो है थोड़ी थोड़ी मक्की काट रहे हैं। और मक्की का भी चला हुआ है। और मौसम जो है कुछ बादल का भी है, बारिश का मौसम बन जाता है, लेकिन तीन चार दिनों से बारिश नहीं हो रही है। बड़ा शुक्र तो ये है, क्योंकि सभी के ना मक्की की कटाई, छिलाई, ढुलाई लग गई है सभी के। ये अभी तो बारिश की ज़रूरत नहीं है, ऐसे तो वही होगा जो भगवान करेगा, हमारी तो कहाँ चलने वाली है। ठीक है, तो थोड़ा सा मैं बैक कैमरे से दिखा देती हूँ थोड़ा सा। बाकी आगे ज़्यादा लंबा ब्लॉग नहीं बनाऊँगी, शॉर्टकट से बनाऊँगी, क्योंकि डेली रूटीन मेरे पास आजकल कुछ नहीं है शेयर करने को। ठीक है, तो चलो थोड़ा सा बता देती हूँ। तो जो मिर्चें हैं वो भी तकरीबन सारी पकने ही लग चुकी है। तो मिर्ची वगैरह तो हमने निकाल दी है। और ये जो है ये सूख कर तैयार होगी है, ये तैयार होगी है। और ये थोड़ी सूखी है, और इसको अभी 2 दिन हुए निकाले हुए को। और जो हमारी मक्की है वो हम पार्ले छत पे फेंक रहे हैं, वहाँ पे लगी रहती है मशीन भी। मैंने पिछले साल भी आपके साथ ब्लॉग शेयर किया था, जब हमने यहाँ मक्की निकाल रहे थे तो वहाँ पर फेंक रहे। इतनी सी मक्की निकाल पाया अभी, एक 1.5 खेत की। और इस खेत में जा रहे हैं, वहाँ पे निकाल रहे हैं मक्की। और ये जो ये खेत है घर के पास में, जहाँ हमने पानी वगैरह निकलवाया है ना, वहाँ पे हमने मक्की जो है तो 20-25 दिन बाद में बीजी है। ये तो अभी बिल्कुल हरी है और खाने में ना बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ठीक है, तो अभी अगर मैं खेत में गई तो थोड़ा सा व्लॉग वहाँ से शूट कर दूँगी। और अभी टाइम जो है 2:30 बजे का हो गया है, अभी खाना भी नहीं खाया है। अभी पहुँची हूँ मैं नीचे से, जहाँ हम अचार चटनी की ट्रेनिंग वगैरह चली हुई है, वहाँ से बस अभी पहुँची है। अभी थोड़ा बहुत खाना भी, इस टाइम को ना भूख भी नहीं रहती है, और सुबह टाइम नहीं लगता, जल्दी जल्दी से निकल जाते हैं। तो ये देखो पूरे 2:30 बज गए हैं, 2:30 है ना। और पशु अंदर कर दिए हैं। अब शाम को हो गए बाहर, जब अंधेरा जैसा हो जाता है ना, क्योंकि मक्खी लगती है दिन को बहुत ज़्यादा। तो टाइम हो गया है 3 बजे का, और हम जा रहे हैं अब खेतों में, क्योंकि हमें वहाँ मक्की काटनी भी है, निकालनी भी है, और फिर ढुलाई भी करनी है लेंटर के ऊपर। और फिर आजकल ना अंधेरा भी बहुत जल्दी हो जाता है, तो सोचा चलो टाइमली चले जाएंगे ना, तब थोड़ा सा काम निकल जाता है। और फिर 5:30 पौने 6 बजे बिल्कुल अंधेरा हो जाता है। और ये वो खेत है जिसमें हमने बाद में बीजी थी मक्की, तो ये अभी ना कुछ दिनों के बाद आएगी। जिस तरह से बीजी है ना लेट, उसी तरह से लेट आएगी। ऐसे थोड़ी थोड़ी ना पकने की तगार में है, लेकिन है अभी इसमें थोड़ा टाइम, 10-12 दिन तो लग ही जाएंगे। बाकी ये बाद में बीजी सी, ये 22-25 दिन बाद में। और ये है पानी हमारा यहाँ से। और ये देखो पाइप लगा के हमने ना पानी, ये वाला जो पानी है ये निचले वाले खेत को, ये जो नीचे खेत है, और ये जो दूसरा पानी है ये यहाँ से किया हुआ है, नीचे से पाइप दबा के, और यहाँ से निकाला हुआ परली साइड से। और पर काउ साइड के पास ये पाइप यहाँ से गई है, पीछे पीछे घर से पीछे पीछे होके, है ना। और देखो किस तरह से आवाज़ आ रही है पानी की, आ रही है ना, इस तरह से आवाज़ है। इसको बांध दिया है बोरे से इस तरह से, देखो ये जॉइंट लगाए हुए। और
यहाँ से जाना है। और ये है निचले वाला खेत और इस पास में ये दूसरा खेत, इसमें पहले बीज दी थी। इसमें मतलब नहीं बीजी थी कि पता नहीं कितनी बड़ी बड़ी मशीनें होगी, पता नहीं पूरे खेत में चलनी होगी कि क्या होना होगा, तब छोड़ दिया था हमने इस खेत को। ये वीडियो मैंने की थी आपके साथ पहले से। और ये कद्दू की बेल देखो कहाँ है, कद्दू अभी छोटे छोटे लगे हुए देखो ना, तब बनाई थी मैंने इसकी, बड़ी अच्छी रेसिपी बनती है। देखो छोटे छोटे से कद्दू लगे हुए हैं। ये जो अगली अगली कॉम्पली होती है ना, इसकी बड़ी टेस्टी सब्जी बनती है। और पास में बोल रही हूँ, साथ में डाल दे वो अरबी के डेंठल वगैरह। और ये बड़ी बड़ी घास होगी है। ये सुबह निकाल दी थी थोड़ी सी मक्की, ऐसे ऐसे निकाल रहे हैं मक्की, काट रहे हैं थोड़े थोड़े से। और फिर बाद में बांधेंगे इनको और सूखने के लिए छोड़ देंगे। फिर इस तरफ भी ये कद्दू की बेल है, यहाँ पर है नहीं कद्दू, देखो है ना। तो चलो अब मैं काट लूँगी और इस तरह से रखूँगी मैं इसमें, इसको ना फिर बाद में बांध देंगे भी और फिर उठाएंगे भी यहाँ से। ये देखो ये वाली मक्की पूरी तरह पक गई है, ये देखो। तो जो मक्की काटी थी उसको निकाल दिया है, ये देखो यहाँ बता टोकरे में। और मक्की की ढुलाई कर रहे हैं, मक्की छोड़ दी है लेंटर के ऊपर। और जो मक्की के टंडे होते हैं ना, उसको बांध कर वहाँ कर दिया खड़ा खड़ा, जैसे अब सूख जाएंगे तो इसकी फिर तूड़ी बनाई जाएगी। और पशुओं के लिए कर दिया है मैंने वहाँ पे एक गट्ठा घास का। और बाकी 4-5 बोझ रह गए यहाँ पर निकालने के लिए। और अब हो गया काऊ मिल्किंग का टाइम, तो हम जा रहे हैं काऊ मिल्किंग करने। आपको पता है आजकल ना 5:30 बजे या अंधेरा होने लग जाता है, तो अभी घर में भी काफ़ी काम होता है, फिर रामलीला के लिए भी जाना है। और इस वीडियो को यहीं पर क्लोज कर देते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। देखो मेरे कपड़े पूरे भर गए हैं, किस तरह का घास लग जाता है कपड़े में, कैसे हो गया, देखो क्या हाल हो गया। अब इसको निकालने के लिए लगेगा 1 घंटा, फिर वीडियो एडिट करने के लिए लगेगा। और 8:30 बजे हमें रामलीला में पहुँचना।